इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि मिर्ज़ापुर से आ रही है, जहां पर कांवरियों ने एक फौजी के साथ रेलवे स्टेशन पर मारपीट की है। आपको बता दें ये बड़ी और अहम खबर है, जहां कांवरियों ने मिलकर एक फौजी के साथ मारपीट की है। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। तो वहीं रेलवे पुलिस ने 7 कांवरियों को गिरफ्तार किया है। ये बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं कि 7 कांवरियों को रेलवे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। देखिए ये एक खास रिपोर्ट।